गाइस हम लोगों की धरती पर पानी की बारिश होती है ना। लेकिन कैसा लगेगा अगर कांच के टुकड़ों की बारिश होने लग जाए। जी हाँ, तो हमारे इस यूनिवर्स में एक ग्रह है जिसका नाम है HD 189733b और ये ग्रह हमारी धरती से लगभग 63 लाइट ईयर्स दूर है और इस ग्रह पर हवाओं की रफ्तार लगभग 87,000 किलोमीटर पर आवर होती है। और यहाँ पर जो कांच की बारिश होती है उसकी वजह है सिलिका। इस ग्रह में इसी सिलिका के बादल बनते हैं और जब ये बादल बरसना शुरू हो जाते हैं तो यही सिलिका ठंडी होने पर शीशे का बन जाती है और वहाँ पर कांच की बारिश होती है। गाइस क्या आप लोगों को ये बात पहले से पता थी? अगर नहीं तो कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताना।